मिनी वॉलेट। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कोई ख़ास प्लान को नहीं है जी। गड्डी धोने वास्ते आए हैं। गड्डी धोने तो बाद जाना वा मोरिसन विच। तो मैं कि चलो गड्डी शड्डी पाई और धोने छोड़ने कार वाश विच। तो इसकी जो है तकी किनो तो इस तो बाद मोरिसन विच पीटा ब्रेड शर्ट चेनी है। तो चलो इंजॉय करो इसमें। चलो कार वाश का थोड़ा जहा फ़ायदा है कि बंदे ने अपनी थोड़ी जान छुट्टी चढ़नी है। तो 10-15-20 मिनट चलो जो टाइम शाम लाना मेरी वाल शर्ट लाई के ना ये सुन के चलो जल्दी साफ साफ करी देने। मेहरबानी है जी इन्होंने भी। तो अल्लाह भला करे इन्होंने ज़िंदगी दे अल्लाह। चलो थोड़ी बहुती बंदे की जी नौजन है तो नहीं तो माड़े जाए जो नकम्मा बंदा है उससे वैसे काफ़ी बड़ी मुश्किल होनी है कि इसकी जरा ना रोज़ दुए थी तो आ जाए। टाइम टू गो मोरिसन। मोरिसन विच पीटा ब्रेड चेनी है। तो मैं चलो सुनाल जाइए कनीश अज है कि मौसम नाइस है। मोरिसन भी जी है ना इतनी कोई ख़ास मतलब ठीक ही है, ख़ास बिजी को नहीं है बट ओवरऑल ठीक ही है। अगर हम बहुत ज़्यादा बिजी तो गल को नहीं तकी सकने उत्सों थोड़े बंदे शंदे हैं। सब फ्रूट शूट पे ने सब्जियां पे ने फ्रेश अगर कुछ की चेनियां आई जो जनाब माशाल्लाह ज़बरदस्त किस्म का आया हुआ फ्रूट शूट है कि इन्होंने फल शल जो माशाल्लाह ठीक भी होना हुआ, साफ़ सुथरा होना हुआ, ताज़ा होना हुआ। इसलिए शरफा खुद आई गए हैं बस कोलोना पीसी के पीटा ब्रेड जी है कुछ पे भी है। फर्स्ट टाइम जी पीटा ब्रेड में आयरलैंड गया ना डबलिन कुछ खाधी सी, लेकिन जो नहीं खाधी है यकीन करो मैं आई लव इट। तो कितने गंदे लोग हैं जी, तो क्या कर रखे हैं वैसे ये शराब शुरू बनाया खुला स्टॉक पे दो पूरी दो है ना बड़ी है ना इसके नाल मैं उसने पेमेंट शेमेंट करी कितना है। If you have a Morrisons More card, please scan it now. Thank you for shopping at Morrisons. थोड़े पैसे से चाहिए कोई कैश मशीन लोने हैं जी, कोई पैसे भी कटाई करना है। खलते हुए दो जने बेची रहे डीला शीला स्काई शकाई लवाना हुआ बीटी लवाना हुआ खलते हुए असन शॉपिंग मुकम्मल हो गई है। पीटा ब्रेड की देसी चिकन दी है हूँ जा रहे हैं कार कोई भुख शुक लगी हुई है हमेशा क्या कोई तकने कोई कार शायद लभी जाए खाने वास्ते। हमेशा क्या कोई खाई के ना थोड़ा जहा जी भुख लगनी है बड़ी ज़बरदस्त किस्म नहीं तो भुख ना दाज करने तो इसकी गर्म करने बहुत मज़े का चिकन बना जी। चूचा जरा बड़ा सोना लगता है। सोना चूचा ज़बरदस्त माशाल्लाह। अल्लाह खाना नसीब करे जी, सोच भी तकना नसीब करे।